अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या आपको पता है कंप्यूटर वायरस सबसे पहले किस पाकिस्तानी ने बनाया था। और क्या आपको पता है एक ऐसा पार्क है जो एक मुल्क से भी बड़ा है। बारिश से पहले बादल काले क्यों हो जाते हैं। इस वीडियो में आप ऐसे फैक्ट्स को जानोगे, आपके मुंह से एक ही वर्ड निकलेगा, ऑसम। फैक्ट नंबर 1, इस दुनिया में 7 बिलियन लोग हैं, मतलब 700 करोड़ इंसान हैं। अगर आप उन सब से मिलो तो आपको कितना वक्त लगेगा। आपको पता है अगर आप हर एक सेकंड में एक इंसान से मिलते रहो तब आपको 244 साल लग जाएंगे इस दुनिया में सारे इंसानों से मिलने में। सोचो ये दुनिया कितनी बड़ी है। फैक्ट नंबर 2, अगर बिल गेट्स $1 बिलियन यानी 7 करोड़ रुपए डेली खर्च करेंगे तो उन्हें 218 साल लग जाएंगे अपने सारे पैसे खर्च करने में। फैक्ट नंबर 3, आईफल टावर जो पेरिस में मौजूद है, एक मशहूर टावर, वो तो आपको पता ही है, वो कुछ ऐसा दिखता है। जब ये बन रहा था तब इसके कई डिज़ाइंस को पेश किया गया था, बट अभी जो बना है उससे लास्ट में चूज़ किया गया था। पर जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो ये आईफल टावर के रिजेक्टेड डिज़ाइन थे, मतलब इन्हें बनाया नहीं गया था, इन्हें रिजेक्ट कर दिया गया था। फैक्ट नंबर 4, फिलीपीन नाम के कंट्री में इतने ज़्यादा आइलैंड हैं कि अगर आप हर रोज़ एक आइलैंड को विज़िट करोगे तो आपको 21 साल लग जाएंगे। फैक्ट नंबर 5, जिस दिन माइकल जैक्सन की डेथ हुई थी 25 जून 2009, उस दिन पूरा इंटरनेट क्रैश हो गया था। मैं एक वेबसाइट की बात नहीं कर रहा, मैं ऑलमोस्ट पूरे इंटरनेट की बात कर रहा हूँ। गूगल 2.5 घंटे के लिए डाउन हो गया था और विकीपीडिया और ट्विटर भी कई घंटे तक डाउन रहे। उनकी जो फ्यूनरल थी उसे 2.5 बिलियन लोग लाइव देख रहे थे। फैक्ट नंबर 6, टाइटैनिक में 4 फनल थे, ये देखो 1 2 3 4। फैक्ट ये है ये जो चौथा फनल था ये रियल नहीं था बल्कि फेक था। 3 तो रियल थे और नीचे जाकर बॉयलर से कनेक्ट होते थे, पर जो चौथा था वो जस्ट शो के लिए लगाया गया था। फैक्ट नंबर 7, सैमसंग कंपनी को तो आप जानते होंगे जो मोबाइल बनाती है, पर सैमसंग ये भी मैन्युफैक्चरिंग करती है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो। फैक्ट नंबर 8, दरवाज़ा गैस सेंटर में 24 घंटे आग जलती रहती है। 1971 में साइंसदानों ने कोई नेचुरल गैस डाला था, सोचा ये आग कुछ दिन तक जलेगी और बंद हो जाएगी। आज 49 साल गुजरने के बाद भी ये वैसा का वैसा जल रहा है और लोग इसे जहन्नुम का दरवाज़ा भी कहते हैं। फैक्ट नंबर 9, बीजिंग में ऐसा सिस्टम है अगर आप ट्रैफिक जैम में फंस गए हो और आपको जल्दी से कहीं जाना है तो आप $100 देकर एक प्रोफेशनल को बुला सकते हो जो बाइक पे आएगा और आपको टाइम पर पहुंचा देगा आपकी डेस्टिनेशन पे, और एक प्रोफेशनल आपकी कार को धीरे धीरे ले जाएगा आपकी डेस्टिनेशन पे। ये वहाँ की एक प्रोफेशनल सर्विस है। फैक्ट नंबर 10, ह्यूमन डीएनए में 700 MB डेटा एग्जिस्ट करता है। आपके एक सेल के अंदर इतनी इन्फॉर्मेशन मौजूद होती है, एक सेल के अंदर एक CD के बराबर इन्फॉर्मेशन। फैक्ट नंबर 11, आपकी दोस्ती किसी से 3 साल से ज़्यादा चलती है, इसका मतलब आप उसके दोस्त नहीं बल्कि एक फैमिली मेम्बर बन चुके होते हैं। फैक्ट नंबर 12, न्यूयॉर्क का सेंट्रल पार्क मोनाको से भी ज़्यादा बड़ा है। मोनाको एक पूरा मुल्क है और सेंट्रल पार्क मोनाको कंट्री से भी ज़्यादा बड़ी है। फैक्ट नंबर 13, फेयर मतलब डर, इसके 2 फुल फॉर्म होते हैं। नंबर 1, फॉरगेट एवरीथिंग एंड रन। नंबर 2, फेस एवरीथिंग एंड राइज। अब इन दोनों फुल फॉर्म में से आपको कौन सा चूज़ करना है वो आप पे डिपेंड करता है। फैक्ट नंबर 14, सारी चिड़िया जितनी भी चिड़ियाँ आप देखते हैं बारिश के वक्त घोंसला ढूंढती हैं, बट ईगल ही एक ऐसा परिंदा है जो बारिश के वक्त बादल के ऊपर चला जाता है। सारी प्रॉब्लम ख़त्म। फैक्ट नंबर 15, मैकडोनल्ड जो हर दिन $75 मिलियन अर्न करता है। एप्पल कंपनी हर सेकंड $1444 अर्न करता है, यानी $125 मिलियन हर दिन कमाती है, तकरीबन 900 करोड़ हर दिन कमाती है। फैक्ट नंबर 16, टाइटैनिक जहाज़ को बनाने में $7.5 मिलियन लगे थे। एडजस्टेड फॉर इन्फ्लेशन $160 मिलियन लगे थे, बट 1997 की मशहूर फिल्म टाइटैनिक को बनाने में $200 मिलियन लगे थे। मतलब जितना पैसा असल टाइटैनिक जहाज़ को बनाने में लगा, इससे ज़्यादा पैसा तो टाइटैनिक मूवी को बनाने में लग गया। फैक्ट नंबर 17, बारिश से पहले बादल काले क्यों हो जाते हैं। बादल वैसे तो वाइट दिखाई देते हैं क्योंकि क्लाउड के थ्रू सनलाइट अच्छे से गुजरती है, बट जो क्लाउड डेंस होते हैं जिसमें वाटर ड्रॉपलेट्स ज़्यादा होते हैं, ज़्यादा पार्टिकल्स होते हैं, जिसकी वजह से सनलाइट अच्छे से नहीं गुजरती। क्योंकि सनलाइट अच्छे से पेनिट्रेट नहीं हो पाती तो हमें बादल काले दिखाई देते हैं। अगर आप इसी ब्लैक क्लाउड को ऊपर से एयरक्राफ्ट से देखोगे तो हमें वाइट दिखाई देंगे क्योंकि सूरज की लाइट ऊपर से डायरेक्टली उन पर पड़ती है, मगर वो हमें ज़मीन पर काले दिखाई देते हैं। फैक्ट नंबर 18, अगर एक बिल्ली आपको देखे और जल्दी से ब्लिंक करे तो इसका मतलब वो आपको पसंद करती है। अगर एक बिल्ली आपको देखे और ध्यान से देखती रहे और ब्लिंक भी ना करे, इसका मतलब वो आप पे शक कर रही है, आप पे भरोसा नहीं करती। ये एक स्टडी में पता चला है। फैक्ट नंबर 19, आपको पता ही होगा अगर आप अपनी बॉडी पर एक बार टैटू बनवा लिए तो वो लाइफ टाइम तक आपकी बॉडी पर रहेगा। पर एक टाइप का टैटू है जिसे मोमेंट्री इंक टैटू कहते हैं और ये देखने में एकदम असली लगता है, पर जब चाहें आप इस टैटू को मिटवा सकते हैं।
फैक्ट नंबर 20, साल 2013 में पेपाल के सर्वर में एक एरर की वजह से एक इंसान के पेपाल अकाउंट में 92 क्वाड्रिलियन डॉलर्स ट्रांसफ़र हो गए थे। पूरी दुनिया के पैसे को मिला दें उतना पैसा उसके अकाउंट में आ गया था, पर सिर्फ 5 मिनट के अंदर ही उस एरर को ठीक कर दिया गया और उसका बैलेंस वापस 140 डॉलर्स आ गया था। नथिंग स्पेशल। फैक्ट नंबर 21, पुर्तगाल में एक नदी है जिसका नाम ब्लू ड्रैगन रिवर है। ये नीचे से आपको नॉर्मल बहती हुई नदी दिखाई देगी, पर अगर आप उसे ड्रोन कैमरे से देखोगे तो आप कुछ ऐसा नज़ारा देखने को मिलेगा। फैक्ट नंबर 22, जो ब्लैड यानी टकले लोग होते हैं, लड़कियां उन्हें ज़्यादा डोमिनेंट, पावरफुल और अट्रैक्टिव मानती हैं। फैक्ट नंबर 23, जापान और स्कॉटलैंड के स्ट्रीट लाइट्स का कलर चेंज करके ब्लू कर दिया गया और अमेजिंगली वहाँ पर क्राइम रेट बहुत कम हो गया। पता नहीं ब्लू लाइट्स में ऐसा क्या ख़ास है। फैक्ट नंबर 24, माइकल जैक्सन जो एक फेमस स्टार थे, वो 150 साल तक जीना चाहते थे, इसलिए उन्होंने 12 डॉक्टर अपने घर में रखे थे जो डेली उनका चेकअप करते थे और इसके खाना खाने से पहले लेबॉर्ट्री में टेस्ट किया जाता था। फैक्ट नंबर 25, अगर मैं आपसे पूछूं नोकिया कंपनी सबसे पहले क्या बना दी थी, आप कहोगे मोबाइल, लेकिन आप गलत हैं। नोकिया कंपनी सबसे पहले पेपर बनाया करती थी। फैक्ट नंबर 26, आपको ये पता होगा डायनासोर आज से लाखों साल पहले ज़मीन पर रहते थे, लेकिन आपके किचन में एक ऐसा कीड़ा मौजूद है जो डायनासोर से 12 करोड़ साल पहले ज़मीन पर रहता था। इसका नाम कॉकरोच है। यही वो अकेला जानवर है जो न्यूक्लियर धमाके को सह सकता है। फैक्ट नंबर 27, दुनिया का सबसे बड़ा ख़ानदान भारत में रहता है। मिजोरम के रहने वाले चियोना चाना की 39 बीवियाँ हैं और 94 बच्चे हैं। ये लोग 4 मंजिला इमारत में रहते हैं जिसमें 100 कमरे हैं। फैक्ट नंबर 28, दुनिया का पहला कंप्यूटर वायरस जिसका नाम ब्रेन वायरस था, ये 1986 में 2 भाइयों अमजद और बासित फ़रूक अलवी ने बनाया था। इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के मशहूर शहर लाहौर से था।